Hey friends, welcome back to another video. Today we'll be doing the next chapter in our bio along with some of the previous topics which were left in the previous video. Friends, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन. उससे पहले जो हम लोग ने रिप्रोडक्शन चैप्टर का थोड़ा सा पार्ट लास्ट का कॉन्ट्रासेप्शन पार्ट जो था वो छोड़ दिया था पिछले चैप्टर के अंदर पिछले वीडियो में ड्यू टू सम टेक्निकल फॉल्ट, तो आज हम उसको भी कवर करेंगे और हेरिडिटी चैप्टर जो है आज हम उसको कवर करेंगे. सो फर्स्टली अगर हम लोग पिछले चैप्टर पे कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स पे जाते हैं तो फ्रेंड्स कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड्स वो होते हैं the methods that control or that prevent pregnancy in women. और ये method कौन कौन से होते हैं, इनमें कुछ basic types हैं. First one is mechanical barrier. Mechanical barrier means something physical covering. For example, condoms that are worn on penis in males and cervical caps and diaphragms which are worn by women. Those are the coverings that prevent the transfer or the meeting of the male and female gametes. And hence prevent fertilization or pregnancy. Second is friends surgical method. Surgical means in surgical method there are two types. First is vasectomy. Vas means something related to vas deferens in males. So in vasectomy the vas deferens is cut into two parts and then it is tied to prevent the transfer of the sperms from testes to the urethra for the further transfer. And hence it prevents the ejaculation basically. Then after vasectomy it is tubectomy. Tubectomy, tube means something fallopian tube, it is something relating to the fallopian tube in females. So in tubectomy the one of the fallopian or both the fallopian tubes are cut in between and they are tied to prevent the incoming of the to prevent ova or the egg from reaching the fallopian tube or into the uterus and hence prevent the meeting of the male and female gamete. These are very means safe in the long run, but there may be side effects in the short term due to any inaccuracy in the surgery during the surgery. Then third method is friends coppeties and loops. These are the intrauterine contraceptive devices, IUCDs. These are placed in the uterus of the women and they prevent pregnancy. Friends, these may cause some side effects including irritation or itchy feelings in the uterus. Then friends, next method is oral pills, oral or vaginal pills. These pills are taken by the women and these pills regulate or they change the hormonal balance of the body. And after changing the hormonal balance, they restrict the production of the ova, the egg, in the ovary and hence prevent fertilization. In all these methods, friends, ek hi method hai jo aapka STDs, sexually transmitted diseases, wo prevent karta hai, that is mechanical barriers. STDs, friends, STD, they are the diseases that are transferred by during the sexual contact. These diseases include some bacterial diseases like gonorrhea and syphilis and some viral diseases like herpes, AIDS and warts. Now friends, this was all in this chapter in reproduction. Now let's move to heredity. Friends, heredity and evolution. Word sunte hi heredity ka meaning kya hota hai? Heredity ka meaning hota hai the transfer of traits from one generation to the other. The transfer of traits from parent to the offspring, that is heredity. It is also called inheritance. Heredity chapter के अंदर friends first topic जो है वो हमारा heredity पर based है और second evolution जो है वो deleted है. तो हम heredity पढ़ने वाले हैं इस video के अंदर. Heredity में friends first topic है जो हमारा it is DNA copying, something relating to the DNA copying जो हमने reproduction में भी पढ़ा था. उससे पहले जेनेटिक्स क्या होता है, इट इज द स्टडी ऑफ वेरिएशंस एंड हेरिडिटी बेसिकली. एंड फादर ऑफ जेनेटिक्स हम ग्रेगर जॉन मेंडल को बोलते हैं. एंड हेरिडिटी मैंने आपको बताया. वेरिएशंस क्या होते हैं, देयर आर द चेंजेस आर द डिफरेंसेस इन द कैरेक्टर्स ऑफ द सेम स्पीशीज, इंडिविजुअल्स इन द सेम स्पीशीज. जो भी चेंजेस होते हैं, डिफरेंसेज होते हैं एक ही स्पीशीज के इंडिविजुअल्स में, दैट आर नोन एज वेरिएशंस. They are important for the survival, for the better survival and better adaptation of the individual and the species in the environment
विच मे चेंज. तो एनवायरमेंट जब चेंज होते रहता है तो वेरिएशन जो है वो हेल्प करती है टू सर्वाइव. जैसे कि एक अगर वेरिएशन आती है एक बैक्टीरियल स्पीशीज के अंदर, एक वेरिएशन आती है जिसके अंदर क्या होता है कि वो हीट वेव को सर्वाइव कर सकते हैं. अभी हीट वेव आई नहीं है, नॉर्मल एनवायरमेंट है, बट कुछ में ये वेरिएशन आ जाते हैं. दैट डज नॉट अफेक्ट दी करंट ग्रोथ और करंट ग्रोथ ऑफ द इंडिविजुअल. बट लेटर ऑन अगर हीट वेव आती है एंड दैट सिचुएशन, अगर वैसी सिचुएशन होती है तो बहुत सारे बैक्टीरिया जो है वो मर जाएंगे, दिल डाई. एंड जो बैक्टीरिया जिनमें वेरिएशन थे दिल सर्वाइव एंड दिल कंटिन्यू द स्पीशीज. हेंस इट इज इम्पॉर्टेंट फॉर कंटिन्यूएशन ऑफ द स्पीशीज. देन फ्रेंड्स, नेक्स्ट इज इम्पॉर्टेंस ऑफ वेरिएशन इज एवोल्यूशन. इट लीड्स टू एवोल्यूशन, एवोल्यूशन ऑफ द स्पीशीज. नाउ फ्रेंड्स, जब हमने पढ़ा कि वेरिएशंस आर इम्पॉर्टेंट होते हैं, अब मेंडल जो थे इन्होंने क्या देखा कि ये इनहेरिट होने का, ये जो भी इनहेरिटेंस है, हेरिडिटी है, इसका कुछ पैटर्न होता है. वॉट इज दैट पैटर्न? He wanted to decode that pattern. तो इसके लिए इन्होंने कुछ experiments conduct किए. There were two major experiments. First one is monohybrid cross and second dihybrid cross. Monohybrid cross के अंदर एक ही pair of contrasting character को study किया जाता है और di means two, तो दो pair of contrasting characters को study किया गया dihybrid cross के अंदर. अब Mendel जो थे इन्होंने pea plant को select किया, that is called Pisum sativum scientifically. तो पी प्लांट को क्यों सिलेक्ट किया? फर्स्ट क्योंकि इसके बहुत शॉर्ट लाइफ साइकिल होती है, बहुत सारी जनरेशन ये पढ़ सकते थे, मेंडल को स्टडी कर सकते थे बहुत सारी जनरेशन को. सेकेंड वॉज कि देर वर सेवन पेयर्स ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स इन पी प्लांट्स. थर्ड दी क्रॉस पॉलिनेशन वॉज ऑल्सो पॉसिबल इन पी प्लांट्स अलॉन्ग विथ सेल्फ पॉलिनेशन, सो इट मेड दी क्रॉसिंग वेरी ईजी बिटवीन दी प्लांट्स. और इनकी लाइफ साइकिल और बहुत ही सिंपल मेथड था और बहुत छोटी लाइफ साइकिल थी, तो बहुत सारी वो स्टडी कर पा रहे थे, बहुत सारी जनरेशन को स्टडी कर सकते थे. दैट इज वाई ही चोज पी प्लांट. तो इन्होंने फर्स्ट एक्सपेरिमेंट कैरी आउट किया, दैट वॉज मोनोहाइब्रिड क्रॉस. इन्होंने एक प्योर टॉल यानी कैपिटल टी वाला प्लांट लिया और दूसरा प्लांट लिया ड्वार्फ, दैट इज स्मॉल टी. दोनों प्योर ब्रेड थे, दोनों को इन्होंने क्रॉस किया एंड दी ऑफस्प्रिंग्स दैट वर प्रोड्यूस वर ऑल टॉल ऑफस्प्रिंग्स वर प्रोड्यूस. यू वांटेड टू सी कि क्या कोई मीडियम हाइट का प्लांट आता है, स्मॉल हाइट का, या फिर सारे टॉल होते हैं. तो ही कंक्लूडेड कि सारे प्लांट्स जो थे वो टॉल थे. दैट मीन्स कोई भी मिडवे कैरेक्टरिस्टिक जो थी वो नहीं आई थी. दैट मीन्स कोई भी मीडियम हाइट ऑफ प्लांट नहीं था, मतलब एक शॉर्ट प्लांट है, एक टॉल प्लांट है, तो कोई भी मीडियम हाइट प्लांट नहीं प्रोड्यूस हुआ था. तो इन्होंने कंक्लूड किया कि जब F1 जनरेशन है, दैट इज फॉर्म्ड आफ्टर क्रॉसिंग ऑफ द पेरेंटल जनरेशन, तो F1 जनरेशन के अंदर सारे जो हैं उनके अंदर सिर्फ टॉलनेस ट्रेट जो था वो एक्सप्रेस हुआ था. और जो टॉलनेस ट्रेट अगर एक्सप्रेस हुआ, दैट मीन्स अगर टॉलनेस ट्रेट एक्सप्रेस हो रहा है, दैट मीन्स इट इज डोमिनेंट. डोमिनेंट ट्रेट्स आर दी ट्रेट्स विच आर एक्सप्रेस इन बोथ होमोजाइगस as well as heterozygous conditions, and recessive traits are the traits which are only expressed in homozygous conditions and they are expressed in the heterozygous conditions. Homozygous means aise situation jiske andar dono jo traits hain wo same ho, dono genes same ho, jaise ki capital T ya fir small t, aur heterozygous ke andar dono alag ho, allele jo dono hai alag ho, jaise ki small t aur capital T small t, या फिर स्मॉल टी कैपिटल टी, दोनों बोथ ऑफ देम आर सेम. सो फ्रेंड्स, ऐसा हुआ, इन्होंने कंक्लूड किया एंड ही गेव द लॉ ऑफ डोमिनेंस. लॉ ऑफ डोमिनेंस स्टेट्स दैट इन एन ऑर्गेनिज्म, इन एन इंडिविजुअल, ओनली द डोमिनेंट अलील और द डोमिनेंट जीन और द डोमिनेंट ट्रेट इज एक्सप्रेस्ड इन द इंडिविजुअल एंड इज फिनोटाइपिकली एक्सप्रेस्ड, एंड द रिसेसिव अलील or the recessive trait is repressed if the dominant allele is present. There is no midway characteristics seen in the organism. So, ये conclusion था monohybrid cross का. और monohybrid cross में जब इन्होंने F1 generation देखा, और तो इन्होंने क्या किया, F2 generation भी form किया. F1 generation जो थी उनका genotype था capital T small t. इन्होंने capital T small t को क्रॉस किया एंड ही फाउंड दैट
3 individuals out of 4 were tall and 1 was short in the F2 generation. Means 1 out of 4 means 25% were small, dwarf, and 75% were tall. तो इन्होंने कंक्लूड किया कि वो ट्रेड तो प्रेजेंट था F1 जनरेशन में, बट वो एक्सप्रेस नहीं हुआ था. इसी बेसिस पर उन्होंने लॉ ऑफ डोमिनेंस दिया मेंडल ने. तो कंक्लूड क्या हुआ कि यहाँ पर जीनोटिपिक रेशियो, जीनोटिपिक मींस जेनेटिक मेकअप ऑफ द ऑर्गेनिज्म, जीनोटिपिक रेशियो F1 जनरेशन का तो कैपिटल स्मॉल टी था, और F2 जनरेशन के अंदर जीनोटिपिक रेशियो था capital T capital T is to capital T small t is to small t small t, that was 1:2:1. ये जीनोटिपिक रेशियो था. और फिनोटिपिक रेशियो यानी फिजिकल अपियरेंस क्या था, 3 were tall 3 were tall is to 1 was short, tall is to short 3:1. नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट वॉज डायहाइब्रिड क्रॉस. अब इन्होंने देखा कि अगर एक में ऐसा हो रहा है तो फिर अगर हम लोग दो पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स अगर हम सिलेक्ट करते हैं और उनको जब ब्रीड करेंगे हम दो प्लांट्स को विद टू पेयर ऑफ कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर्स, व्हाट विल बी द कंक्लूजन. सो ही कंडक्टेड द एक्सपेरिमेंट. इन्होंने क्या किया है, एक प्लांट लिया विद राउंड एंड ग्रीन सीड, सॉरी नॉट राउंड एंड ग्रीन सीड, राउंड एंड रिंकल सीड, राउंड एंड ग्रीन सीड, फॉर एग्जाम्पल यू कैन टेक इट, राउंड एंड ग्रीन सीड अगर इन्होंने लिया एक प्लांट और एक लिया इन्होंने रिंकल्ड येल्लो, राउंड और ग्राउंड एंड ग्रीन और रिंकल्ड येल्लो को इन्होंने क्रॉस किया, तो इनका जीनोटाइप क्या होगा राउंड एंड ग्रीन का, RR, R R, small g, small g, अगर आप स्मॉल जी ले रहे हो तो, या फिर आप स्मॉल वाई ले लो क्योंकि येलो डोमिनेंट है तो हम लोग डोमिनेंट वाले का जनरली लेते हैं. तो अगर आप ले लें कि capital R capital R small y small y और दूसरे का small r capital y capital y, हमने इन दोनों को क्रॉस किया तो जो F1 जनरेशन थी दैट वाज capital R small r capital y small y, मींस ऑल ऑफ देम वर राउंड एंड येलो, राउंड एंड येलो ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस हुए जो भी थे. एंड इससे क्या कंक्लूड होता है फ्रेंड्स कि मतलब अगर हमने दो इनको दो पे दो ऑफस्प्रिंग्स को अगर हमने क्रॉस किया विद टू पेयर ऑफ कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स, तो जो ऑफस्प्रिंग आएंगे, जो भी ऑफस्प्रिंग प्रोड्यूस होंगे, उनमें सिर्फ डोमिनेंट ट्रेट्स जो हैं वो एक्सप्रेस होंगे. अब एक डोमिनेंट ट्रेट नहीं था इसके अंदर, इसमें दो डोमिनेंट ट्रेट्स थे, एक था येल्लो कलर और सेकेंड वॉज राउंड शेप ऑफ द सीड. तो फर्स्ट वाले फॉर F1 जनरेशन के अंदर सारे राउंड और येलो सीड प्लांट जो थे वो प्रोड्यूस हुए थे. देन ही फर्दर सेल्फ क्रॉस दी F1 जनरेशन. जब F1 जनरेशन को इन्होंने क्रॉस किया तो इनको बहुत सारे कॉम्बिनेशंस ऑफ कैरेक्टर्स मिले. देर आर 4 कॉम्बिनेशन आउट ऑफ विच 2 वर न्यू कॉम्बिनेशंस. इन्होंने चार कॉम्बिनेशंस वर प्रोड्यूस, दैट वर राउंड एंड ग्रीन, राउंड येल्लो, रिंकल्ड ग्रीन, रिंकल्ड येल्लो. इनमें राउंड येल्लो जो था, राउंड येल्लो मींस दोनों डोमिनेंट थे, ये 9 out of 16 वर राउंड एंड येल्लो. देन राउंड एंड ग्रीन वर 3, राउंड रिंकल्ड एंड येल्लो वर 3, एंड ग्रीन एंड रिंकल्ड वर 1, ओनली 1 और ग्रिंकल्ड एंड ग्रीन वॉज प्रोड्यूस, क्योंकि दोनों इसमें रिसेसिव है, दोनों एलील्स रिसेसिव थे. दैट इज वाई फ्रेंड्स इन्होंने कंक्लूड किया कि F2 जनरेशन जो होगी डायहाइब्रिड क्रॉस के अंदर उसका फिनोटिपिक रेशियो, अगर आप देखें जीनोटिपिक रेशियो इज अ बिट कॉम्प्लेक्स, विल नॉट गो ऑन दैट, अगर फिनोटिपिक रेशियो देखें तो फिनोटिपिक रेशियो के अंदर इसका था 9:3:3:1 फॉर राउंड एंड येल्लो, रिंकल्ड येल्लो, राउंड ग्रीन, रिंकल्ड ग्रीन. देन फ्रेंड्स इन्होंने कंक्लूड किया कि जो भी ट्रेट्स हैं वो सारे इंडिपेंडेंटली इनहेरिट होते हैं फ्रॉम द पेरेंट ऑफ द ऑफस्प्रिंग. जैसे कि हमने देखा अगर न्यू कॉम्बिनेशन प्रोड्यूस हुए, दैट मीन्स अगर ग्रीन है और मीन्स अगर दो आपने जैसे पेरेंट्स, हमने दो पेरेंट्स लिए थे जैसे कि एक राउंड एंड ग्रीन और रिंकल्ड ग्रीन, रिंकल्ड येल्लो वाला, तो
तो ऐसा नहीं है कि वो ट्रेट उसी के साथ में रहेगा, राउंड एंड ग्रीन येल्लो ही प्रोड्यूस होगा या फिर राउंड रिंकल्ड ग्रीन ही प्रोड्यूस होगा, ऐसा कोई भी वो नहीं है. कॉम्बिनेशन कैन बी मेनी, देयर आर न्यू फोर कॉम्बिनेशन आउट ऑफ विच टू आर न्यू. तो न्यू कॉम्बिनेशन प्रोड्यूस होने का मीनिंग ही यही था और रीजन ही यही था कि जो गैमेट्स जो थे वो सेपरेट हो जा रहे थे, सेपरेट होकर एंड दे फॉर द दे वर इंडिविजुअल, दे वर इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर. उनको दूसरे के इनहेरिटेंस से कोई भी इफेक्ट नहीं आता था उनके इनहेरिटेंस पर. सो इन्होंने प्रपोज किया लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट या फिर लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट इनहेरिटेंस. इसके अंदर क्या था कि ही सेड दैट द ट्रेट्स फॉर अ पर्टिकुलर जीन फॉर अ पर्टिकुलर ट्रेट आर इंडिपेंडेंट इनहेरिटेड आर इंडिपेंडेंटली इनहेरिटेड ऑफ ईच अदर, एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करते हैं इनहेरिटेंस ऑफ कैरेक्टर्स. देन फ्रेंड्स लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन इन्होंने तब प्रपोज किया था जब इन्होंने देखा कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस के अंदर जब F2 जनरेशन फॉर्म हुई तो उसके अंदर अलग अलग कॉम्बिनेशन वर प्रोड्यूस, न्यू कॉम्बिनेशन वर प्रोड्यूस, एक कैपिटल टी स्मॉल टी और एक स्मॉल टी स्मॉल टी. तो जब ये हुआ तो इन्होंने देखा कि जो अलील्स थे या जो जीन्स थे दोनों कैरेक्टर्स के, वो दोनों सेपरेट हो रहे थे एंड दे कुड सेपरेट. तो जब सेपरेट हो रहे थे तो ई कुड कंक्लूड कि ड्यूरिंग रिप्रोडक्शन जो पेयर ऑफ कंट्रास्टिंग कैरेक्टर्स हैं वो सेपरेट हो जाते हैं और सेपरेट होकर वो इंडिविजुअल रहते हैं एंड दे डू नॉट डिपेंड ऑन ईच अदर बेसिकली थिंग. तो सेग्रीगेट होना मतलब गैमेट्स जो हैं, एक गैमेट फॉर्म अगर एक सेल से अगर दो गैमेट्स फॉर्म होते हैं और इस सेल के अंदर दो क्रोमोसोम्स हैं तो हर सेल को एक एक क्रोमोसोम मिलेगा जिसके अंदर एक एक जीन होगा, एक एक स्पेसिफिक जीन होगा उसके मतलब सेट ऑफ जीन्स अगर दोनों को मिलेंगे एंड बोथ ऑफ देम विल बी कॉन्ट्रास्टिंग, दोनों में they'll be completely different, both of them will not be same. तो segregate हो जाते हैं क्रोमोजोम या फिर आप कह सकते हैं कि क्रोमोजोम स्प्लिट हो जाते हैं या फिर उनको equally divide हो जाते हैं gamete के अंदर जो भी क्रोमोजोम्स हैं. Then friends next and the last topic is sex determination. In this topic friends हमें ये बताया गया है कि सेक्स ऑफ द इंडिविजुअल यानी जो चाइल्ड होगा या फिर ऑफस्प्रिंग होगा वो मेल होगा या फीमेल होगा वो कैसे डिटरमाइन होता है. फर्स्टली फ्रेंड्स सम ऑर्गेनिजम्स लाइक इन लिजर्ड्स एंड टर्टल्स इनके अंदर क्या होता है कि जो फीमेल या मेल होगा वो डिटरमाइन कैसे होता है, इट इज बेस्ड ऑन कि एनवायरमेंटल फैक्टर्स क्या हैं. इन स्नेल्स जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बताऊं तो स्नेल्स के अंदर स्नेल्स जो हैं दे कैन चेंज देयर सेक्स, दे कैन चेंज देयर जेंडर, मेल कैन बिकम फीमेल एंड फीमेल कैन बिकम मेल. स्नेल्स में बहुत ही यूनिक टाइप ऑफ दिस सेक्स डिटर्मिनेशन इज सीन. देन वॉट अबाउट ह्यूमन्स, इन ह्यूमन्स फ्रेंड्स इट इज बेसिकली बेस्ड ऑन जेनेटिक फैक्टर्स, जेनेटिकली क्या डिफरेंस है, जेनेटिकली इट इज ऑल डिटरमाइंड जेनेटिकली. तो फ्रेंड्स जैसे कि ह्यूमन्स के अंदर 46 क्रोमोसोम्स होते हैं, 23 पेयर्स ऑफ क्रोमोसोम्स जिनमें से 22 पेयर्स आर ऑटोसोम्स मींस दे डू नॉट कंट्रीब्यूट इन रिप्रोडक्शन एंड वन पेयर इज सेक्स क्रोमोसोम विच डिटरमाइन द सेक्स ऑफ द इंडिविजुअल. सो ये जो वन पेयर होता है ये मेल और फीमेल के अंदर अलग अलग होता है. फीमेल में एक मैच्ड पेयर होता है यानी एक परफेक्ट पेयर होता है सेक्स क्रोमोसोम्स का, दैट इज XX. And in males, it is XY. It is a mismatched pair. So, jab during reproduction, gametes are produced. Dono mein gametes produce hote hain. Female ke andar gamete, har gamete mein X chromosome hoga. Lekin males mein, half of the gametes will have Y chromosome and half will have X chromosome. So, jab fertilization ka time aata hai, to jab fertilization ka time hota hai, to ek hi गैमेट जो है एक ही मेल गैमेट फ्यूज होता है फीमेल गैमेट के साथ में. अब फीमेल गैमेट तो हमेशा एक्स रहेगा, इसमें एक्स क्रोमोसोम रहेगा एग में. तो जब एग जो स्पर्म होगा जिसके अंदर मेल गैमेट जिसके अंदर वाई क्रोमोसोम अगर होगा, अगर वाई क्रोमोसोम एक्स क्रोमोसोम के साथ फ्यूज होता है तो इट विल फॉर्म XY, दैट विल बी अ मेल चाइल्ड. तो जाइगोट का जाइगोट के अंदर XY होगा और अगर जो मेल गैमेट है इट ऑल्सो कंटेन्स एक्स क्रोमोसोम and fuses with the egg,
with the X chromosome, then it will form a XX combination, which is for female. So the developed child will be a female. इसी तरीके से फ्रेंड्स जो सेक्स डिटर्मिनेशन है ये एक बहुत ही सिंपल टॉपिक है, यू मे अंडरस्टैंड इट यूजिंग अ फ्लो चार्ट और दी मतलब एक डायग्राम है. और सेम गोल्स फॉर दी बोथ दी एक्सपेरिमेंट्स ऑफ दी मेंडल कंडक्टेड दैट वर मोनोहाइब्रिड क्रॉस एंड डायहाइब्रिड क्रॉस. इसको आप अगर एक फ्लो चार्ट फॉर्म में अगर आप समझेंगे इट विल बी वेरी सिंपल टू रिमेंबर. एंड फ्रेंड्स ये चैप्टर में बेसिकली इतनी चीजें थी एंड दी फर्दर दी पार्ट आफ्टर दिस इज डिलीटेड, कंप्लीटली डिलीटेड, विच इज एवोल्यूशन. And acquired or inherited traits एक important topic बचा हुआ है. That is acquired traits वो होते हैं, acquired means हमने लिए हैं and we are not inherited but we have got that. अब it मतलब इसको अगर हम एक example समझें तो जैसे कि एक कोई भी wrestler है, अब wrestler अगर exercise करता है तो उसको muscles form होते हैं, कोई बचपन से तो wrestler नहीं था, अगर वो एक्सरसाइज करता है तो उसके मसल्स फॉर्म होते हैं. बट अगर उसका ऑफस्प्रिंग होगा, उसका जो चाइल्ड होगा, जरूरी नहीं है कि वो एक रेसलर ही बनेगा. इट डज नॉट मैटर इन दैट सेंस कि उसके भी मसल्स उसी तरीके से होंगे, उसका भी फिजिक उसी फॉर्म में होगा. इट इज कम्प्लीटली बेस्ड ऑन एनवायरमेंटल फैक्टर्स कि किस तरीके से उसने एक्सरसाइज किया, वॉट वॉज द डायट एंड वॉट वॉज द सराउंडिंग, वॉट वॉज द एनवायरमेंट. इट इज बेस्ड ऑन दैट कि ऑफस्प्रिंग का फीनोटिपिक और मतलब उस फॉर्म में क्या होगा कि मतलब क्या मसल्स उसमें होंगे ऑफस्प्रिंग में या नहीं होंगे, वो डिपेंड करता है एनवायरमेंट पर. वहीं फ्रेंड्स अगर एक रेसलर है उसके ब्लैक हेयर है तो मोस्ट प्रोबेबली और बहुत सारे चांसेस हैं क्योंकि ब्लैक हेयर जो ट्रेट होता है दैट इज डोमिनेंट ओवर अदर्स. सो ब्लैक हेयर अगर है उसके एंड तो उसका ऑफस्प्रिंग जो होगा मोस्ट प्रोबेबली इट विल बी हैविंग ब्लैक हेयर कलर. अगर उसमें ब्लैक हेयर कलर होता है इट इज नॉट बेस्ड ऑन एनवायरमेंटल फैक्टर बट इट इज जेनेटिकली डिटरमाइंड क्योंकि उसके जो फादर थे उनके पास में ब्लैक हेयर जीन था. दैट इज वाई ही कॉन्ट्रीब्यूटेड दैट जीन टू दी ऑफस्प्रिंग एंड हेंस द हेयर ऑफ द ऑफस्प्रिंग वॉज ब्लैक. ये जेनेटिकली डिटरमाइंड है. तो जो इनहेरिटेड कैरेक्टर्स होते हैं दैट वी इनहेरिटेड फ्रॉम आर पेरेंट्स फ्रॉम दे पास ऑन फ्रॉम वन जनरेशन टू द अनदर. But the acquired characters, acquired traits are the ones which are developed by the individual over the period of time or during his lifetime. और ये जो traits होते हैं ये they perish with the death of the individual and are not inherited or are not passed on to the next generation. This was the basic difference. और example जैसे मैंने आपको बताया, example इसके और भी हो सकते हैं जैसे कि inherited traits के अंदर eye color आप देख सकते हैं या फिर आप देख सकते हैं हेयर कलर जैसे कि मैंने आपको बताया कर्ली हेयर और स्ट्रेट हेयर और स्मूथ हेयर राउंड हेयर एनीथिंग अटैच्ड और फ्री ईयर लोब्स ये भी एक एग्जांपल है. वहीं अक्वायर्ड ट्रेट्स के अंदर अगर आप देखोगे तो जो अक्वायर होते हैं और इनहेरिट नहीं होते हैं. अक्वायर्ड ट्रेट्स आर नॉट इनहेरिटेड. तो अक्वायर्ड ट्रेट्स का एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि रीडिंग स्किल्स स्पीकिंग स्किल्स देन लर्निंग स्किल्स और स्किल्स जो भी हैं वो हम लोग खुद डेवलप करते हैं, ऑफस्प्रिंग में नहीं वो इनहेरिट होती हैं. या फिर अगर मैंने आपको मसल्स वाला एग्जांपल बताया वो भी एक एग्जांपल है. इस तरीके से देर आर वेरी बेसिक एग्जांपल्स. सो दिस वाज द लास्ट टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर फ्रेंड्स. आई होप यू गॉट द चैप्टर वेरी इन द क्रिस्प फॉर्म एंड विल मीट अगेन विद द नेक्स्ट चैप्टर सून. थैंक यू फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स.